ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما سورة المطففين کا ہم گرامٹیکل انالیسس کر رہے تھے اور ہم آیت نمبر 28 تک کمپلیٹ کر چکے تھے اور اب تک ہم نے دیکھا تھا کہ سورۃ المطففین میں تین جو ہے ٹاپکس آئے ہیں. سب سے پہلے ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے بارے میں, کہ دوسرا کہ جو بدکار لوگ ہوں گے ان کا نامہ اعمال سجین میں ہوگا, اور تیسرا جو نیک لوگ ہوں گے ابرار ہوں گے ان کا جو نامہ اعمال ہے وہ علیین میں ہوگا, اور پھر کچھ تذکرہ ہے جہنم کا بھی یعنی بدکار لوگوں کے لیے, اور نیک لوگوں کے لیے جنت کا تذکرہ ہے. اور اب جو ہے وہ آج آیت نمبر 29 سے ایک اور ٹاپک ہے جو بیان کیا گیا ہے, اور اس میں جو ہے وہ جو کافر لوگ تھے یعنی جو گناہگار لوگ تھے ان کا عمل جو مومنوں کے بارے میں تھا اس کا تذکرہ ہے, کہ جب وہ مومنوں کو دیکھتے تو ان کا کیا ری ایکشن ہوتا تھا, اور آج بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ جب مومنوں کو کوئی دیکھتا ہے تو ان کو جو گناہگار لوگ ہوتے ہیں نا تو پھر وہ ان کا مذاق اڑاتے ہیں. ٹھیک ہے جی, آج بھی ایسا ہی دیکھا جاتا ہے, چاہے وہ گناہگار لوگ کفار میں سے ہوں چاہے وہ مسلمانوں میں سے کیوں نہ ہو, خود عمل نہیں کرتے قرآن اور سنت پر, اور جب ان کو مسلمان نظر آتے ہیں جو قرآن سنت پہ عمل کر رہے ہوتے ہیں تو پھر ان کا مذاق بھی اڑاتے ہیں. تو یہ معاملہ جو ہے وہ گناہگار لوگوں کا پہلے بھی تھا اور آج بھی یہی معاملہ موجود ہے. تو آئیے جناب آیت نمبر 29 سے ہم شروع کرتے ہیں انشاءاللہ. ان الذين اجرموا كانوا من الذين امنوا يضحكون. جی جناب کون شروع کرے گا؟ جی ٹرائی کریں, بہت آسان ہے. آج کی جو آیات ہے نا سورۃ المطففین کی جو
आखिरी आयत जो है जो आज हम इंशाल्लाह करेंगे बहुत आसान है सर जी, सब एक जैसे ऑलमोस्ट सब एक जैसे पैटर्न की है और बहुत आसान है ग्रामेटिकल एनालिसिस के हवाले से। जी जनाब, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون ان حروف مشبہ بالفعل ہے حرف مشبہ بالفعل ہے صحیح حرف تاکید بھی کہتے ہیں حرف تاکید الذین اس میں موصول اجرموا बाबी फाल से है अजरमा जुजरिमो इजरामन ठीक है जुर्म करना रा आमा मीम जो है और बाबे फाल से अजरमो ठीक है अजरमो युजरिमो यानी जुर्म करना ठीक है यानी गुनाहगार गुनाह के काम करना जुर्म करना ठीक है जी। ये सिलतुल मौसूल हो गया अल्लज़ीना के लिए सही है यानी इसको हम लिख देते हैं फेले माजी जमा मुजक्कर गायब का सीगा है जी ठीक है जी और बाबे फाल से है जैसे हमने नीचे लिखा तो ये हो जाएगा सिला सिलातुल मौसूल अल्लादीना ठीक है जी। तो अल्लादीना अजरमु क्या बन जाएगा ये इस्मा इन्ना बन जाएगा ये इस्मा ठीक महलन नसब हालत नसब में उसको सही क्योंकि अल्लादीना जो है वो तीनों हालत एक ही जैसी होती है तो आप इसको कहेंगे कि हालत नसब में है ठीक है जी। तो ये हो गया इसमो मंसूब बिल बसबब इन्ना आगे चलिए जनाब कानू फेले नाफिस का बाब इसका एक इस्म होगा एक खबर काना सही है। अच्छा अब तीसरा सीगा है तो इसका इस्म लाजमन उसी में राइट जी क्योंकि अगर जाहिर हो तो फिर पहला चौथा सीगा है। अच्छा जी तो फेले नाकिस जो है इसका फेले नाकिस हो गया और इसका जो इस्म है इस्मो काना वो हुम है जो इसके अंदर ही है ठीक है आगे चलिए। मिन लजीना मिन हर्फ जार सही है मिन हर्फ जार हो गया अल्लजीना इसमें मौसूल ठीक है और अल्लजीना आमनु आमनु सिलतुल मौसूल ठीक है आमनु जो है ये फेले माजी है ठीक है जी और फेले माजी जमा मुजक्कर गायब का सीगा है ठीक है और ये फेले माजी जो है ये सिलातुल मौसूल हो गया अल्लादीना के लिए और इसमें मौसूल अल्लादीना और आमनु उसका सिला मिलके ये जार के लिए मजरूर हो जाएगा ठीक है ये मजरूर हो जाएगा और जार और मजरूर मिलके क्या बनेगा सिलातुल मौसूल सॉरी ये इस खबर इन्ना हो जाएगा आगे खबर आ रही है तो इसको खबर मुताल्लिक जी ओके ओके ठीक है जी। तो आप इसको मुताल्लिक बनाएंगे और मुताल्लिक किसका होगा देखिए जब जो है वो काना जो है उसका इस्म और मुताल्लिक और खबर सब मौजूद हो तो फिर आपको पता जुमले इस्म में मुताल्लिक की खबर होता है तो आगे यदहकुना की खबर हो जाएगी ठीक है जी यानी यदहकुना के मुताल्लिक हो जाए सही है आगे जी यदहकुना इसका मादा है दौ हा काफ ये से गायब का सीखा है बाप सीन से जही का यदहकु हसन खुश हसना के मानी में आता है हसना सही हंसी उड़ाने के माना में भी आ सकता है हंसने का मैंने माना में भी आ सकता है ठीक हो गया जी। तो ये हो गया फेले मुदारे जमा मुजक्कर गायब का सीगा और इसका फाइल जो है वो हुम इसके अंदर ही है तीसरा सीगा है ठीक हो गया जी। और ये बना यदहकुना जुमला फेलिया जो है ये बना खबरों का ना खबर काना ठीक है जी खबरों काना जी सही है जी। तो काना अपने मुतालिक अपने इस्म अपने मुतालिक और अपने खबर के साथ मिलके क्या हो जाएगा खबर खबर इन्ना हो जाएगा ये खबर इन्ना हो जाएगा ठीक है जी। इन्ना जो उसका इस्म मिल गया था और खबर जो है वो खबरों इन्ना आगे आ गई और पूरे जुमला फेलिया की सूरत में काना फेले नाकिस के साथ तो ये अब पूरा जो है वो जुमला इसमें जो जुमला यानी हरवे ताकी दिन्ना है उसका इस्म और खबर मिलके जुमला इसमिया की तरकीब में हमारे सामने आ गया ठीक है जी। क्या तर्जुमा होगा इसका और इन्नल बेशक वो लोग जो वो लोग जिन लोगों ने गुनाह किए जिन लोगों ने जुर्म किए जो गुनाहगार लोग हैं कानू
कानू वो थे, कानू थे, थे लजीना उन लोगों में से जो ईमान लाए थे। नहीं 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 नहीं, नहीं। कानू देखें इस तरह कानू वो थे, माजी इस्तमरारी का माना है वो किया करते थे, क्या किया करते थे, मिनल लदीना आमनू जो लोग ईमान लाए थे उनसे, यदहकून यानी हंसी उड़ाते थे, हंसी उड़ाते उनके ऊपर हंसा करते थे। तो जो गुनाहगार लोग थे वो जो लोग ईमान लाए थे उनकी हंसी उड़ाते थे, उनपे हंसा करते थे कि ये कैसे लोग हैं, ठीक है जी। और वो क्या क्या करते थे वो आगे सूरह मुबारका में जो है वो आ रहा है, तो वो बयान है सूरह में। तो क्या करते थे जब गुनाहगार लोग ईमान वालों को देखते तो उनसे हंसी उड़ाते। चले जी आगे चलते हैं। وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ मैं एक सेकंड लिख लेता हूँ। अच्छा ये जो नेक्स्ट आयत है ना, इसका जब आप एनालिसिस करेंगे ना तो अगली चंद आयत बिल्कुल इसी पैटर्न पे सारी जी उसी पैटर्न पे, सेम पैटर्न पे ऑलमोस्ट आयत है। ठीक है इज़ा जो है ये ज़र्फ़िया शर्तिया हो गया, यहाँ पे शर्त का माना दे रहा है, ठीक है। और मर्रो बाब नून से है, मररा या मुर्रो इसका मादा है, मीम रारा सो मररा या मुर्रो या मररा या मुर्रो जी सही चेंजेस के बाद मुदाफ के चेंजेस के बाद तो मररा या मुर्रो, तो मररा मररा मर्रो जो है जमा का सिया हो गया माजी का जी, पहले माजी जमा मुजक्कर गायब का सिगा फाइल है इसका हुम इसके अंदर ही मौजूद है तीसरा सिगा जी, ठीक है आगे। बा हर्फे जार, बा हर्फे जारा है ठीक है जी। हिम मजरूर है, ये मुतालिक बनेगा फेल मर्रू के लिए, जार मजरूर मुरक्कब जारी बन के फेल मर्रू के लिए मुतालिक। यतगा मजून ठीक है। अच्छा इधर इधर ये जो है मतलब मर्रो बिहिम जो है ये पूरा जुमला फेलिया हो गया ना जी, जुमला फेलिया ठीक है, तो आप शर्त बना सकते शर्त बन ठीक है। और उसके अलावा जो इधर के बाद आ रहा है तो ये जुमला फेलिया आप इसको महलन मजरूर भी कहेंगे, ठीक है ना। इधर जो है वो ज़र्फ़ है और ज़र्फ़ के बाद जो है मुदाफ इलैह वाली कंस्ट्रक्शन आती है, तो ये जुमला फेलिया जो है यानी मर्रो बिहिम जो है ये हालत जर में भी है। सही है जी आगे चलिए। यतगामज़ून इसका मादा है। अच्छा यहाँ पे बिहिम जो है ना, सॉरी एक चीज और, ये बिहिम जो है ना है मुतालिक लेकिन ये असल में सिला के साथ इस्तेमाल हुआ है, तो असल में मफ़ऊल था यानी उनपे गुजरते लेकिन ये सिला के साथ इस्तेमाल होता है इसलिए हमने उसको मुतालिक बनाया जी। जनाब आगे चलिए। यतगामज़ून जो है इसका इसका मादा है, इसका गैन हाँ मीम ज़ा सही ठीक है। बाब इफ्तियाल से, सॉरी इफ्तियाल से नहीं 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 मुफाइल नहीं तफाउल से, तफाउल से तफाउल या तफाउल से। यतगामज़ून फेले मुदारे जमा मुजक्कर गायब का सिगा है, तो क्या बनेगा तफाउला से यतगामज़ा यतगामज़ून यतगामज़ून जो है जमा का सिगा हो गया, मुदारे फेले मुदारे जमा मुजक्कर गायब सही। और इसका फाइल इसके अंदर ही है हम, और ये पूरा जुमला फेलिया है ठीक है जी, फेल और फाइल, और ये जुमला फेलिया जो है क्या बन जाएगा जवाब शर्त बनेगा इधर, ये जवाब शर्त बन जाएगा ठीक है जी। तो शर्त जवाब शर्त की कंस्ट्रक्शन है ये हुआ इधर मर्रू बिहिम यतगामज़ून। ये जो गा मीम और ज़ा है ना इसका माना क्या होता है, गम्ज कहते हैं आंखों के और जो पलके और ये जो होती है ना आईब्रोज इसके इशारों से जो है ना वो करना मजाक उड़ाना ठीक है जी, इस माना में ये आता है जी जनाब।
तर्जुमा कीजिए। और जब उनके पास से गुजरते तो हकारत से इशारे करते या फिर जब उनके पास से गुजरते तो आंखों अपनी आंखों से क्या करते कि इशारे करते, यानी पलकों और जो आईब्रोज होती है उसे इशारे करना, एक दूसरे को अपनी पलकों से इशारे करके इनकी तहकीर और इनके माथा पर तान करते। तो ये रवैया था उनका कि वो हंसते थे उन पर और आंखों के सारों इशारे करके उन पे तान करते थे। और क्या करते थे? وَإِذَا انقلبوا إلى أهلهم إلى أهل أهلهم انقلبوا فكهين ठीक है। अब ये जो शर्त और जवाब शर्त वाली पैटर्न है ना, ये अगली आयत में भी सेम आ रहा है। जी बिल्कुल ठीक है जी, अगले दो आयत में सेम आ रहा है। وَإِذَا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا وَإِذَا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Yes. واو حرف عطف اذا ظرف شرطيه ٹھیک ہے انقلبوا اذا جو ہے وہ ظرف شرطيه انقلبوا جو ہے اس کا مادہ کیا ہے؟ اس کا مادہ ہے قاف لام با, ये बाब इन्फियाल से है, इनकलबा यनकलिबू इन्फियाल से है, ठीक है, इनकलबा यनकलिबू। सो ये इन बताइए बताइए ये कौन सा सीगा है, कौन से फेल का? फेल माजी का है। सही, माजी का तीसरा सीगा, फेल माजी तीसरा सीगा है। फेल माजी जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है, ठीक है, और उसका फाइल जो है हम इसी के अंदर है, उसी के अंदर मौजूद। ठीक है जी, अल्लादीना अजरमू उन्हीं की बात चल रही है। जी बिल्कुल, ये शर्त बनेगा। हाँ, यहाँ इला इला अहलिहिम को भी इससे मिला लीजिए। इला अहलिहिम, इला हर्फ जार, अहलिहिम मदाफ मदाफ इले मिलके जा मजरूर बनेगा हर्फ जार के लिए, हर्फ जार मजरूर बन मुतालिक हो जाएगा, फेल ये मुतालिक हो जाएगा, ये मुतालिक फेल होगा इनका लोगों। तो ये जो है इनकलबू इला अहलिहिम जो है ये बन गया शर्त, यानी तर्जुमा करें तो और जब इनकलबू वो पलटते वो लौटते इला अहलिहिम अपने घर वालों की तरफ। अब आगे जवाब शर्त आ रहा है जी, इनकलबू सेम फेल है, बिल्कुल सेम सेम मादा, ठीक है जी। तो फेल माजी और उसका फाइल हुम, ठीक है, आगे फकीहीन ये हाल बनेगा। हाँ, ये फकीहूना रफा में फकीहीना, तो ये जो है वो हालत नसब में आया है, तो ये हाल है। किसका हाल है? ये उनका हाल है, यानी ये जो इन कलबों में हुम की जो जमीर है ना, यानी जो उसका फाइल है, ये उसका हाल है। ये किसका हाल है? ये जो हुम है ना, यानी इन कलबों में जो जमीर है उसका हाल है कि वो पलटते फकीहीन, ठीक है, खुश या आपस में खुश हालत में, या फिर जो है वो बहुत अपने घर वालों में जाते तो खुशी खुशी बातें करते। तो क्या तर्जुमा करेंगे साहब वारका का? और जब अपने घर को लौटते तो इतराते हुए लौटते, वहीदा कलब इला अहलिहिम, जब वो अहलिहिम अपने घर वालों में लौटते फकीन, इस हाल में लौटते कि वो इतराते, जब अपने घर वालों की तरफ लौटते तो क्या करते? हंसियां करते थे, यानी खुश होते थे, दिल लगियां करते थे, यानी क्या करते थे कि अहले ईमान का जिक्र करते थे और खुशी खुशी जो है अपने घर वालों में उनके मुतालिक बताते थे, ठीक है जी, बहुत दिल लगियां करते थे और खुशियां से खुशी से बातें करते थे।
या इसका दूसरा एक ये भी तफसीर की गई है कि जब वो लौटते अपने घर वालों में तो खुशहाली जो है उनका इस्तकबाल करती थी, फरागत होती थी हर चीज़ की। फिर भी इसके बावजूद इतनी नेमतें उनको अल्लाह ताला ने इस दुनिया में दी, लेकिन उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा ना किया और ईमान ना लाए बल्कि कुफर पर ही रहे। तो दोनों तर्जुमे और तफासिर मुमकिन है इसकी। एक तर्ज अमल उनका ये भी हो गया, ठीक है जी। ये तीसरा तर्ज अमल हो गया। पहला क्या था, हंसी उड़ाते थे। तीसरा क्या था, इशारे करते थे। और तीसरा जब अपने दूसरा क्या था कि आंखों से इशारे करते थे। तीसरा क्या था कि जब अपने घर वालों में लौटते तो खुशी खुशी बातें करते थे, दिल लगियां करते थे अपने घर वालों से, जो मुसलमान मोमिन लोग थे उनके बारे में बातें करते थे। यहाँ पर जो इज़ा है इस आयत में, ये ज्यादा ज़र्फिया नहीं महसूस हो रही? असल में डॉक्टर साहब वो जो इज़ा है वो ज़र्फ तो है ही, ठीक है जी। और उसको क्या कहते हैं, ज़र्फिया शर्तिया। अब इज़ा जो है वो उसको हम इसलिए साथ कह देते हैं, उसकी रीज़न ये है कि उसके आगे जो भी चीज़ आती है ना वो हालत ज़र्फ में तो होती है, तो वो ज़र्फिया तो होता ही है हर वक्त, समझ रहे हैं जी। और फिर हमें क्योंकि जब इज़ा के बाद दो फेल मिल जाए ना एक ही जुमले में, यानी इज़ा शुरू में आ जाए और उसके बाद दो फेल मिल जाए, तो फिर वो शर्त वाली तरकीब तो बनी जाती है, समझ रहे हैं ना कि वो शक्ल तो वही है, शक्ल तो हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो वो शर्त वाली तरकीब बनी जाती है जब इज़ा के बाद, इज़ा शुरू में आ जाए उसके बाद आपको दो फेल मिल जाए तो फिर अमूमन वो शर्त वाली तरकीब बनी जाती है, ठीक है जी। एक शर्त होता है और दूसरा जाओ है। तो इज़ा जो है ज़र्फ़िया शर्तिया है, दोनों ही साथ लेके चलते उसको, और खासतौर पर जब शुरू में आएगा तो फिर ऐसी ही तरकीब इज़ा ज़र्फ़िया शर्तिया होता है। हाँ, उसको सिर्फ ज़र्फ़िया उस वक्त कहते हैं जब आगे दो फेल ना मिले, समझ रहे हैं। जब एक ही फेल मिले तो फिर शर्त वाली तरकीब नहीं हो सकती, या फिर कभी कभी ऐसा भी होता है शर्त महजूफ भी होती है, ये भी हो सकता है। तो जब दो फेल मिले नॉर्मली तो फिर शर्त वाली तरकीब हो ही जाती है, लेकिन ज़र्फ़ तो है, इसमें तो कोई शक नहीं है, ज़र्फ़िया ही है। लेकिन ये चूंकि ये फेल जो है ना वही वाला, क्या कहते हैं, फेल तो वही रिपीट हो रहा है ना, रिपीट हुआ है असली तौर पर, तो यानी ये एक ही फेल बनता है। हाँ, मतलब आप उसका किस मफ़हूम में तर्जुमा करना चाह रहे हैं? मकसद है कि वो यानी उसका जो यानी शर्त तो उस सूरत में होती है ना कि उस शर्त के साथ, यानी उसकी जो बाद वाला जो अमल है उसके साथ उसकी यानी अटैच्ड हो, यानी उसके साथ मुंसलिक हो। तो इसमें ठीक है मुंसलिक तो है, लेकिन वो इतनी यानी स्ट्रॉन्ग कनेक्शन नहीं है, यानी उनकी फरागत जो है ना, फरागत सिर्फ वो ठीक है, वो यहाँ पर इस आयत में तो अहल यानी अपने अहल में लौटते हैं तो फरागत वाली बात है, लेकिन ये फरागत वाला मामला उनका यानी जिसे कह सकते हैं ना हर हर कैफियत में मौजूद था अल्लाह वाला। तो इस वजह से मैं महसूस कर रहा था अल्लाह वाला। ठीक है, जज़ाकअल्लाह खैर, बारकअल्लाह, मजा आ गया। उसके बाद और क्या तर्ज अमल है उनका? वइज़ा रऔहुम, وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ। جی جناب، واو حرف عطف، ٹھیک ہے، اذا ظرفیہ شرطیہ، رَأَوْ فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، اس کا حمزہ ہے را، सॉरी इसका मादा है रा हमजा या आगे बाब नून से
ये बाफ रा हमजा या जो है इसका पहला पहला सिया होता है रा आया यर आयु, तो बाफ फास्ट आता है। जी जी पास पास है रा आया यर यर आयु। हाँ जी, तो दो हरूफे दो हरूफे इलत इकट्ठे हो रहे हैं तो मादे मादे का हरूफे इलत ड्रॉप हो जाएगा। रा आ, हाँ, इसका पहला पहला सिग्मा बनता है यरा आ, ठीक है जी, और यरा, तो रा आ जो है उससे जब तीसरा सिग्मा बनाएंगे तो रा आउ, मतलब अगर रा आया से आप गर्दान करें रा आया रा आया रा आया रा आयू, ठीक है जी, रा आयू, तो रा आयू जो है दो जमा हो गए तो यार ड्रॉप होके रा आओ हो जाएगा। जी सही, तो ये फेल माजी जमा मुज़क्कर गायब का सिवा है रा आओ, यानी वो सब देखते और हम जो है इसका क्या हो जाएगा मफूल हो जाएगा, मफूल हो जाएगा, ठीक है। तो फेल फेल फाइल और मफूल जो है ये मिलकर, हाँ जी, ये शर्त हो जाएगा और ये ज़र्फ़ है इज़ा, तो ये हालत जर में तस्लीम किया जाएगा ये पूरा जुमला जो है। आगे चलें, कौलू फेले नाकिस, ठीक है, फेले नाकिस नहीं कहें इसको, सॉरी मुदारे, ये फेले माजी, फेले फेले माजी जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है। सही, अजवाफ है और हम कई बार बना चुके हैं जमा मुज़क्कर गायब का सीगा है। इसमें इशारा है, ठीक है, इसकी तरकीब थोड़ी वहां तक की तरकीब क्या बहुत आसान है। हाँ ओला, ये जो है ये इन्ना हरफ इशारा है ना, और इन्ना के बाद क्या चाहिए होता है आपको, आप मेरे साथ करें चलें, इस्म इन्ना, ठीक है जी, इन्ना के बाद इस्म और उसकी खबर आती है। लाम जो है वो इन्ना के साथ मजीद ताकीद के लिए आता है, लाम मुज़ालका कहते हैं या लाम ताकीद कह दीजिए आसानी के लिए। और दाल लूना हालत रफा में है तो इन्ना का इस्म आ गया, आप क्या आएगा खबर इन्ना, खबर इन्ना आ जाएगी, ठीक है जी। तो इस्म अपने खबर के साथ मिलकर पूरा जुमला इस्मिया हो गया, और ये जुमला इस्मिया जो है आप इसको मक़ूलुल क़ौल कह देंगे, ठीक है जी, जी काला क़ौलू का, और ये पूरा जो है वो जुमला फेलिया जो है मिलकर ये जवाब शर्त हो जाएगा, ठीक है जनाब। अब इसका तर्जुमा कीजिए, और जब जब उन्हें देखते यानी मोमिनों को देखते, हाँ, जब वो सब देखते उनको, हाँ, वो सब, उनको तो कहते قالوا ان هؤلاء لضالون, ये तो गुमराह है, यानी कहते यकीनन ये लोग तो यकीनन वाकई गुमराह है। ये तर्ज अमल था जो कुफार का था मोमिनों को देखकर, और ऐसा ही होता है हर दौर में, ऐसा ही हुआ है कि जो गुनाहगार लोग होते हैं वो जब अहले ईमान को देखते हैं तो कहते हैं ये तो भटके हुए हैं, ठीक है जी, आज भी आपको ऐसे ही बनेगा। जो गुमराह होते हैं वो अपने को अहले हक, और अहले हक को जो गुमराह है वो ये बावर कराते हैं, हत्ता के जो बातिल लोग होते हैं वो कहते हैं बस हम मोमिन हैं और तो कोई मोमिन है। तो ये मामला रहता है गुनाहगार लोगों का, तो देखिए उनका तर्ज अमल क्या होता है, जो गुनाहगार लोगों का उस वक्त भी था, हंसी उड़ाते थे, आंखों से इशारे करते थे, घर वालों में लौटते तो उनके बारे में बातें करते थे, और उनको देखकर क्या कहते थे, ये तो गुमराह है। जबकि मामला ऐसा नहीं था, ठीक है जी, मामला ऐसा नहीं था, मामला कैसा था, तो इसका जवाब जो है वो अगली आयत में मौजूद है। चलो जी, और कोई साथी करना चाहते हैं हमारे साथ कि अब्दुल बासित ही कंटिन्यू कर लें,
मम्मी डांटेंगी, मम्मी को तायर भाई है हमारे साथ जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जज़ाकल्लाह खैरान। तो बस क्योंकि पीछे जो उनका मामला बयान किया गया है ना, तो असल में बात ऐसी नहीं है, बल्कि बात ऐसे है जो कि आगे बयान की गई, तो आप इसको वाव हालिया ले लेंगे। ठीक है, आगे चलिए। माँ नाफिया है सर, माँ नाफी के लिए आया, बिल्कुल सही है। उर्सलू फेले माजी मजहूल जमा मुज़क्कर गायब, और नायब फाइल हूँ इसके अंदर ही मौजूद है। इसका मादा है रास सीन लाम, बाब फाल से आया, अरसला युर्सलू इरसालन भेजना। बाबे इफाल से है, बिल्कुल सही है। रा सीन राम बाबे इफाल से है। ठीक है, अरसला युर्सिलु इरसालन भेजना। तो उर्सिलु अगर माजी इस फेले मजहूल का तर्जुमा करें सिर्फ इतने हिस्से का, तो क्या बनेगा? उर्सिलु वो भेजे गए, वो भेजेगा। और वमा और नहीं वो भेजे गए। सही, आगे चले। अलैहिम जार मजरूर मुतालिक मुकद्दम, ठीक है, मुतालिक है क्योंकि आगे हाफिजीन है। ये है सर इस्मुल फाइल का सीगा है, जमा है, इसको हम नायबुल फाइल बना लेंगे, हाल कह लेंगे, या सर इसको हाफिजीन निगरान बनाकर। हाँ, नायबुल फाइल तो नहीं हो सकता ना, क्योंकि नसब में, ठीक है जी। हाँ, हाल कह लेते हैं, होना जो है रफा। हाँ, ये हाल होगा किसका सर? ये इसी का भेजे गए, उर्सिलु का। हाँ, उर्सिलु का नहीं कहेंगे, हाल हम इसको कहेंगे जो होम की जमीर है ना उर्सिलु में। जी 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 सर, जी उसका हाल होगा, ठीक है जी। और ये जो है मुतालिक हो जाएगा फेल का, मुतालिक फेल हो जाएगा अलैहिम, सही है जी। अच्छा, जी सर, तो अब ये आप इसका तर्जुमा कैसे करेंगे? हाँ, ये जुमला फेलिया हो जाएगा सर, इसका तर्जुमा होगा वमा उर्सिलु और नहीं वो भेजे गए, अलैहिम हाफिजीन उन पर निगरान बनाकर। सही, यानी वो जो उनका जो मामला जो तर्ज अमल है, असल में हाल ये है उनका कि नहीं है वो उन पर निगहबान, वो उन पर नहीं बनाकर भेजे गए थे निगहबान, जो उनके बारे में वो बातें करते थे, उनका मजाक उड़ाते थे, कहते थे ये गुमराह हैं, तो उन पर निगहबान बना के नहीं भेजे गए थे। अच्छा, हालांकि अब मामला क्या हुआ? इसमें है सर हालांकि भी लिखा हुआ है, वो सर थोड़ा बताइएगा। हाल है ना, हाल का तर्जुमा। अच्छा, हालांकि, ठीक है। अच्छा, हालांकि का मतलब ये होता है कि हाल ये है, असल में बात ये है इस हाल में, तो हालांकि जो है वो अच्छा तर्जुमा है हाल के लिए। वमा उर्सिलु अलैहिम हाफिज़ीन فاليوم جی
जी सर, फा अत्फा सर, फातफा सही, अल्यौमा ज़र्फ है सर, ज़र्फ ठीक है, ज़र्फ ज़मान है, यौम वक्त की बात, फ़ेल के वाक्य का वक्त बता रहा है, तो इसे अच्छा उसके बाद अल्लज़ीना इसमें मौसूल सही, आगे सर आमनु फ़ेल माजी जमा मुज़क्कर गायब, आमना युमिनु ईमानन ईमान लाना सही, फ़ेल माजी जमा मुज़क्कर गायब ठीक है, मिन जार है जार, अच्छा ये जो है जी सर हाँ सही है, मैंने बना मैंने चले कभी ठीक है, जार जार और अल्कुफार जमा है मजरूर हो गया, ये जार मजरूर मिलके मुतालिक हो जाएंगे सर, किसके ये मुकदम है आगे, या सकूना जो फेल है उसका मुकदम है सर, ये मुतालिक या सकूना के राइट, तो फिर आप यहाँ तक जो है ना इसको जोड़ लीजिए पहले, जी सर वो फिर उसको इस जो जर्फ है उसको मफूल फी बना लेंगे सर, इसका मिनल कुफार का सर, हाँ मफूल फी नहीं क्योंकि सर अल्लज़ीना आमनु को क्या बनाएंगे, हाँ ये सिला है ना सर, सिला और मौसूल, इसको मुफ्तदा बनाए पहले सर, इसको मुफ्तदा हाँ, बना ले इसे मौसूल और सिला को मुफ्तदा बनाए पहले सर, वो जो पीछे भी एक कंस्ट्रक्शन अभी हुई भी है सर, आपने की भी थी अभी, मुफ्तदा अल्लज़ीना ये हो गया मुफ्तदा सर, अच्छा आगे ये कुफार जो हो गया ये, अच्छा उसके आगे यज़कूना है फेले मुदारे जमा मुज़क्कर गायब, सही का यज़कू किया है भी हमने पीछे बिल्कुल, ज़ाद हा काफ बाप तीन से सही, तो ये क्या बनेगा ये सर, इसको जी सर ये जो है हुम की इसमें हुम फाइल मौजूद है हुम, ये मफूल बेही बनेगा सर, किसका मफूल बेही बनेगा, हाँ सर ये तो खुद ये जो हाँ सर, लेकिन सर ये आमनु का नहीं बनेगा सर, आमनु का मफूल बेही कैसे बनेगा, या फिर ये तो खबर बना, खबर बनाए सर पहले इसको, खबर मुब्तदा की मुब्तदा है उसकी खबर आ गई ठीक है जी, ठीक है सर इसको खबर हो गया सही है, और ये पूरा जुमला इस्मिया बन गया, जुमला इस्मिया बन गया सर, इसमें हो गया ठीक है जनाब, कर दीजिए तर्जुमा जी सर, फल यौमल लदीना पस आज वो लोग आमनु जो ईमान लाए, मिनल कुफार काफिरों पर, यज हकूना हंस रहे हैं, बिल्कुल, तो मामला ये होगा कि कयामत वाले दिन, फल यौमा अब ये वो कयामत वाला दिन है ठीक है जी, जो आज का दिन है, तो ईमान वाले जो लोग होंगे ना, जो लोग ईमान लाए हैं वो काफिरों पर हंसे ठीक है जी, यानी पहले देखिए हमने कहां से शुरू किया था आज का, इन्नल्लज़ीना अजरमू कानू मिनल्लज़ीना आमनू यज़हकून, दुनिया में क्या था वो हंसते थे, अब कयामत वाले दिन क्या होगा, जो ईमानदार लोग होंगे ना वो हंस रहे होंगे, काफिरों पर हंस रहे होंगे, अच्छा वो यानी जिस तरह दुनिया में काफिर जो है अहले ईमान पर हंसते थे, तो कयामत वाले दिन ये काफिर अल्लाह की गिरफ्त में होंगे और जो अहले ईमान होंगे वो इन पर हंसेंगे, इनको हंसी इस बात पर आएगी कि ये गुमराह होने के बावजूद हमें गुमराह कहते और हम पर हंसते थे, आज इनको पता चल गया कि गुमराह कौन था और कौन इस काबिल था कि इसका मजाक उड़ाया गया था, ठीक है जनाब बहुत आसान है, तो ऑपोजिट हो जाएगा मामला बिल्कुल कयामत वाले दिन, अच्छा ये जो आया था ये हम इसी सूरह मुबारका में पहले भी कर चुके हैं, वैसे कबर जी सर वर्बली कर देते हैं सर, जी वर्बली कर देते हैं बहुत आसान है, अला जा रहा है सर,
सही है, ये लिख भी लेते हैं, बहुत छोटी सी जा रहा है। अराई की मजरूर जार मजरूर मिलके ये मुतालिक हो जाएंगे, यंजुरूना फेल मदारे जमा मुजक्कर गायब, फाइल होम मौजूद है इसके अंदर, और ये ठीक है सर, ये मदारे हो गया और इसका फाइल होम हो गया, ये हाल और जुलहाल कह लें इनको। हाँ मतलब ये जो यंजुरूना है ना, ये फेल मदारे असल में हाल की सूरत में, यानी वो तख्तों पर बैठे होंगे किस हाल में कि वो नजारे कर रहे होंगे, देख रहे होंगे, ठीक है जी। और ये इसका जो है हम अलल आराय की जो है मुतालिक हो जाएगा यंजुरूना का। तो आखिरत में क्या मामला होगा ईमान वालों का, मोमिनों का, कि तख्तों पे बैठे होंगे और नजारे कर रहे होंगे और क्या कहेंगे? सलाम अलैकुम सर। वालेकुम सलाम। सर मैं ये पूछना चाह रहा था, ये अल आराई की ये एक ही लफ्ज है या दो है? एक ही है। नहीं नहीं एक ही लफ्ज है, वो ये जो है ना तख्त जो होते हैं उनकी जमा है, अल जो है वो जमा वो है, क्या कहते हैं मुअर्रब बिल्लाम है, ठीक है, आराइक तख्तों की जमा होती है और अल से जो है वो मारफा किया गया। हल तू बिल कुफार يفعلون يفعلون جی جناب حل حرف استفهام ہے سر صحیح بمعنی کیا سبب فعل ماضی مجهول واحد مذکر غائب मादा है इसका सा वाओ बा तफ़ईल से आया है, मायने है इसके बदला देना, सब वबा युसब विबु तस्बीबुन बदला देना, अल कुफार जमा है, ये रफा तो में है, इसको, फाइल इसको, है, इसको आपने फाइल बताया है। कि ये माजी है और मजहूल है, ठीक है जी, माजी वाहिद मुज़क्कर मजहूल है, राइट, ठीक है जी सर। और इसका जो नायबुल फाइल है वो फाइल इसको फार है सर, आगे मौजूद है, आगे ठीक है, हालत रफा में है तो आगे इसका नायबुल फाइल आ गया मौजूद है, ठीक है। अगेन माँ आगे इसमें मौसूल है सर, ठीक है। कानू फेले नाकिस माजी जमा मुजक्कर गायब, इसमो काना हुम मौजूद है इसके अंदर, ठीक है, फेले नाकिस और इसमो काना जो है वो हुम मौजूद है सर, मौजूद है, इसमो कानू कह लें, इसमो काना कह लें, ठीक है। यफ़अलूना जम फ़िले मदारे जमा मुज़क्कर गायब, हुम इसके अंदर मौजूद है, इसका फाइल मौजूद है और ये खबर काना बन जाएगा, ठीक है, ये जुमला फ़ैलिया होके जो पीछे काना आया उसकी खबर हो जाएगी। तो इस्म और खबर जो है, काना अपने इस्म और खबर के साथ मिलके क्या बना, सिला बन गया, सिला मौसूल के लिए, ठीक है, और इसमें मौसूल और सिला जो है उसको मिला के क्या बनाएंगे सर, इसको मैंने तो इसको मफूल बनाया था सर, क्या सही है बिल्कुल, तो बेबा के लिए मफूल बनाया था सही, यानी देखिए ये मफूल भी ही है, जो सुबिबा है वो एक फेल है, ठीक है जी, जो मजहूल बना है तो यानी इसके दो मफूल थे पहले, ठीक है जी, तो दो मफूल जो पहला था वो नायबुल फाइल हो गया जी सर, दूसरा ठीक है, और जो दूसरा है वो अपनी जगह पे मफूल रहा, तो तर्जुमा कीजिए जनाब इसका। हल सुबिबुल कुफार, क्या बदला दिया गया काफिरों को, मा कानू यफ़अलून जो काम किया करते थे, तो जो है वो अगर उसको ऐसे लिख लें तो ये हो गया फेल मजहूल, इसका नायबुल फाइल, पूरा मफूल मिलके जो है वो जुमला फेलिया इस्तफामिया हो गया, और तर्जुमा जैसे आपने बताया, हल थुविबल कुफ्फारु मा कानू यफ़अलून, क्या हाँ जी, क्या अब कुफ्फार जो हैं जो मुनकिर हैं उनको जैसा ये करते थे पूरा पूरा बदला मिल गया, क्या उन्होंने पूरा पूरा बदला पा लिया, तो अब जो है ये सवाल करेंगे वो,
कि जो वो अमाल करते थे क्या उनको उनका पूरा पूरा बदला मिल गया या नहीं। तो जनाब सूरतुल मुतफ़िफ़ीन जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमने कंप्लीट कर ली है, और जो है इसका एनालिसिस में बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे सामने आई हैं, और हमारा अल्हम्दुलिल्लाह ग्रामेटिकल एनालिसिस करने का जो वो है वो मजबूत हुआ है। अब इंशाल्लाह हम सूरतुल इन्फितार जो है अगले हफ्ते शुरू करेंगे, और सूरतुल इन्फितार जो है बहुत आसान सूरत है, कसरत के साथ पढ़ी भी जाती है और ज़्यादा लोग जो है उनको याद भी होगी। तो सब साथी जो है इसको देखिएगा, हम कोशिश करेंगे इंशाल्लाह कि पूरी सूरह मुबारका जो है इसको एक ही क्लास में करें, और फिर जो है सो तकबीर की तरफ चलें इंशाल्लाह आगे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, बारकल्लाहु फीकुम, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुक व अतूबु इलैक, वल्लाहु आलम, सुभानकल्लाहु व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुक व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।